Good afternoon, everyone, and welcome to our radio talk show. Today, I'm your host, Sachin, and we have a very special guest with us, Ms. Yoshita Arora, a former beauty pageant winner and a well-known fashion icon. Thank you for having me here. It's a pleasure to be here. So, Ms. Yoshita, can you start telling us a little bit about yourself and how you got into fashion industry? Yeah, sure. So, hello, everyone. I am Yoshita Arora from Jaipur, Rajasthan. I'm a 20-year-old model and an inspiring blogger. I started my fashion model journey back in 2021 by Miss Rajasthan pageant. That's very impressive, Yoshita. Could you tell us a little bit more about your fashion line? My fashion line focuses on sustainable and ethical fashion. I believe that fashion should not harm the environment or the people who make clothes. That's why I use sustainable materials such as organic cotton and recycled polyester. I ensure that the workers who are making clothes are treated fairly. That's a very great initiative by you, Yoshita. So, what advice would you give to people who want to pursue their career in the fashion industry? My advice would be to stay true to yourself and your values. It is easy to get caught up in the glamour and fame, but it's important to remember that fashion is not just about looking good. It's about how you're making a positive impact on the world. That's very interesting. So, what do you think about fast fashion and its impact on the environment? Fast fashion is a major problem for the environment. It contributes to pollution, waste, and workers who make the clothes are often exploited. That's why I encourage people to invest in a high-quality, sustainable clothing. Do you think a certain type of body weight is required for being in the fashion industry? To be in the pageant, I do think that the cruel history is running till now of being in a proper body shape. But as far as the fashion industry concerned, I don't think you need that tall, lean body shape. There are many plus-size models who are doing wonders in their field. Also, recently, our very own Miss Universe, Harna Santu, is breaking the stereotype and is spreading body positivity, as she by herself gaining the weight and is still rolling. Great to hear that. According to you, what is the biggest challenge as a contestant you face in the competitions? According to me, I think the biggest challenge we need to face to be in the fashion contest is to stay positive all the time. When I considered myself as a person who see glass half full rather than half empty. But there are times when it is hard to see life that way. So, yeah, definitely, this is one of the biggest challenge. Yeah. So, what advice you would give to someone who is interested in competing fashion? My advice would be to practice, practice, and practice. In the mood you create, the better you will get. It is also important to be open for the feedback and take constructive steps for improvisation. And most importantly, have a self-belief and confidence in yourself. Thank you. Thank you so much, Yoshita, for being here with us today. It was a great learning session with you. Thank you so much for having me. Now, in our next segment, we have with us Ayushi with a written sweet and beautiful poem. A future friend, Doraemon. Blow, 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 blue is everywhere. Even blue his head without any hair. He carries a magical world in his pocket, wearing around his neck a red golden locket. With his little magical hands, he creates imaginary land for his friends. He is a cat robo with lots of gadgets, but his friend Nobita don't make correct use of it. Travels from land to moon. For his look, he's known as Blue Raccoon. All the problem, he is having a key. Sometimes he need help of his sister Doremi. One of the friend is Mi-chan, a cute cat. Though he's a robo cat, but
Scare of a rat, he take his friends to the Galaxy Express. He uses his trick and make people flesh. He can take you to the world's history. To improve the situation, he also solve mystery. He also control Gian's bulky voice. Nobita and Sonio always have problem with that noise. Shizuka's violent practice are always terrible. Even he find it very, very horrible. Nobita gets in every test zero, but in all his series, he become a hero. In Nobita's class, Degisugi is very smart. But when he talk to Shizuka, it jealous his heart. So, this is the creature of future, no? I hope you can imagine his structure. He is no one else but only your and mine best friend Doraemon. जैसा कि आप सब जानते हैं, संसार में सफलता प्राप्त करने का महत्वपूर्ण साधन परिश्रम है। इसी बात को आगे रखते हुए मैं ऐश्वर्या को बुलाता हूँ। परिश्रम का महत्व। आज के समय में परिश्रम सफलता की प्रथम और सबसे महत्वपूर्ण सीढ़ी है। बिना परिश्रम के न तो इंसान तरक्की कर सकता है और न ही अपने जीवन में कुछ भी हासिल कर सकता है। आजकल लोग अपना महत्वपूर्ण समय मोबाइल व इंटरनेट पर गवा देते हैं, जबकि अगर उस समय को पढ़ाई या परिश्रम में बिताया जाए तो जीवन में तरक्की कर सकते हैं। मैं मानती हूँ कि बिना कुछ किए ही जय जयकार नहीं होती, परिश्रम करने वालों की कभी हार नहीं होती। बिना कुछ किए ही जय जयकार नहीं होती, परिश्रम करने वालों की कभी हार नहीं होती। ऐसे एक नहीं अनेक उदाहरण हैं जिनमें लोगों ने परिश्रम कर जीवन में उन्नति हासिल की है। डॉक्टर एपीजे अब्दुल कलाम, जो बचपन से अखबार बेचकर पैसे कमाते थे, उन्होंने भी अपने जीवन में कठोर परिश्रम किया था और आगे चलकर वे भारत के 11वें राष्ट्रपति बने। ऐसी कोई चीज़ नहीं है जो परिश्रमी लोगों के लिए असंभव हो। परिश्रम के बिना हमें सफलता कभी नहीं मिलती। जैसे एक विद्यार्थी भी बिना श्रम के अच्छे अंक लाकर पास नहीं हो सकता, और इंजीनियर जो कठिन परिश्रम करता है उसे भी दिन रात उठकर उस जगह का चित्र बनाना पड़ता है, तभी वह इमारत पूरी होती है और उसे परिश्रम का फल मिलता है। एक छोटी सी चींटी भी बिना परिश्रम के दीवार पर नहीं चढ़ सकती। श्रम का जीता जागता उदाहरण है क्रिकेटर सचिन तेंदुलकर। सचिन पहले मुंबई की छोटी सी क्रिकेट अकेडमी में खेला करते थे। बेहद कठिन परिश्रम से उन्होंने भारतीय क्रिकेट टीम में अपनी जगह बनाई। चींटी को भी अपने से ज़्यादा वजनी खाना उठाकर ले जाना पड़ता है। इंसान भी बिना श्रम के अपना खुद का खाना नहीं बना सकता। अगर कोई भी श्रम के बिना कुछ हासिल कर सकते हैं तो उसे कभी आदर नहीं मिलता, और कोई श्रम से कुछ हासिल करता है तो उसे हमेशा आदर और सत्कार दिया जाता है। श्रम से कोई हानि नहीं होती और इसका फल हमेशा अच्छा होता है। सर्वश्रेष्ठ बल्लेबाजों में सर्वोच्च पायदान पर आते हैं। बिना श्रम के कुछ हासिल नहीं होता, इसलिए अंत में यही कहना चाहूँगी कि अपने समय को व्यर्थ न गवाएं और उस समय में मेहनत करें और अपने कदम चूमें। थैंक यू ऐश्वर्या फॉर इनलाइटनिंग अस विद द इम्पोर्टेंस ऑफ परिश्रम। मैं आशा करता हूँ कि ऑडियंस तक आपकी ये बात पहुँची होगी और ऑडियंस ने प्रेरणा ली होगी। नाउ इन अ नेक्स्ट सेगमेंट वी हैव आयुषी इंटरव्यूइंग विद सुदम प्रधान, अ सैंड आर्टिस्ट। सर आपका पूरा नाम क्या है? मैं सुदम प्रधान, फ्रॉम पुरी ओडिशा से। अच्छा सर, आपने ये स्टार्ट कब किया था? ये लास्ट 25 इयर्स बैक मैं काम किया था, तो धीरे धीरे इसको हम लोग बीच में बनाते थे। उसके बाद ये इंट्रोडक्शन हुआ फेयर फेस्टिवल में। कौन से फेस्टिवल? फेयर में, फेस्टिवल में लोगों का सब ये हम लोग इंट्रोड्यूस किए। इसकी शुरुआत आपने किस तरीके से की? मतलब जैसे बचपन में क्या होता था, हम नॉर्मली मतलब मिट्टी पे ड्राइंग करने, तो आपने कैसे इसकी शुरुआत? हाँ, हम लोग भी इसको बचपन में छोटा छोटा बनाते थे, लेकिन जब धीरे धीरे इसको बहुत बेहतरीन बनाने लगे तभी लोगों को ये एंटरटेनमेंट लगा। और ये मेरा तो गॉड गिफ्ट टैलेंट है, बचपन से ही बनाते आ रहा हूँ। तो हम लोग अपना माइंड में जो क्रिएट करते हैं, क्रिएटिव वर्क हम लोग ज़्यादा करते हैं। सर आपने इंटरेस्ट इसका कैसे डेवलप किया अपने आप के अंदर? हाँ, ये बचपन में जैसे कि पेंटिंग वेंटिंग सब करता था, ड्राइंग सब होता था,
तो इसीलिए ये सैंड हमारी नदी है वहाँ पर, तो नदी में हम लोग काम करते थे। आपकी फैमिली में से किसी ने ऐसा कभी पहले किया या फिर आप पहले थे? नहीं, मैं ये पहला ही मेरा शुरुआत है मेरे परिवार से। और आपकी बात की जनरेशन का आपका क्या कहना है? हाँ, वो सब लोग आएंगे। हम लोग तो अभी चेष्टा कर रहे हैं कि डिफरेंट स्टेट में भी इसका प्रचार प्रसार हो और आर्टिस्ट निकले, ताकि सैंड आर्ट अभी तो वर्ल्ड फेमस है ये। हाँ, अभी तो बहुत सारा इंटरनेशनली सैंड स्कल्पचर फेस्टिवल होता है, कंपटीशन होता है, तो हम लोग ही बहुत सारा हम लोग ही जाके पार्टिसिपेट करते हैं। सर, आपने पहला इंटरनेशनल लेवल पे कौन सा किया था? 2015 में जापान में फर्स्ट पोजीशन लेके आया था, और वहाँ पर बहुत सारा हमारा इंडिया का जो कल्चर है वो सब चीज़ हम लोग वहाँ पर दिखा के आए थे। तो ऐसे डिफरेंट इंटरनेशनली नेशनली स्टेट बहुत सारे हम काम कर चुके हैं। अच्छा, मैंने अभी देखा यहाँ पे आपके बहुत सारे अवार्ड्स मिले, तो आपको पहला अवार्ड कब मिला था? पहला अवार्ड ऐसे छोटा मोटा अवार्ड स्टेज में हम लोग स्टेज नहीं, जैसे मैंने देखा कि अभी बड़े आर्टिस्ट वगैरह या फिर प्रेसिडेंट वगैरह सब आपको मिले हैं। हम लोगों का तो बचपन से थे एक अवार्ड मिलते आ रहा है ऐसे इस टाइप का, तो अभी धीरे धीरे इसको डेवलप करके अभी जैसे कि हम लोग स्टेट लेवल काम करते थे, अभी नेशनल लेवल काम करते थे, अभी इंटरनेशनल लेवल में काम करते हैं, तो उसी हिसाब से अवार्ड हमको धीरे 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 मिलते आ रहा है। तो बहुत सारा लोगों से के पास मैं काम कर चुका हूँ, जैसे कि प्रधानमंत्री जी के पास भी काम कर चुका हूँ, प्रधानमंत्री जी का प्रेसिडेंट, तीन तीन प्रेसिडेंट का काम कर चुका हूँ। आपने सबसे पहली मतलब जो ये सैंड वाली है वो आपने सैंड आपने सबसे पहली कौन सी बनाई थी जो आपकी मतलब बहुत फेमस हुई थी कोई ऐसी? ऐसा नहीं है, बहुत सारा जो भी बनाते हैं लोगों को बहुत पसंद होता है, हमेशा जो भी बनाते हैं नया नया क्रिएशन हम लोगों का होता है। तभी फिलहाल भी मेरा अभी ये 2-3 महीना पहले हम लोग गए थे गंगा एक्सप्रेस हुए जो मोदी जी इनॉग्रेट किया और योगी जी शाहजहाँपुर में, अभी 12 तारीख को और एक प्रोग्राम है मोदी जी का और योगी जी के साथ यूपी में। अच्छा। तो इस टाइप का हमारा नेशनल इंटरनेशनल लेवल में काम होते जाता है, बेहतरीन होता रहता है। जब अभी जैसे अभी कोविड के दौरान 2 साल बहुत ज़्यादा मंदी हुई थी, तो आपने इसको कैसे हैंडल किया था? जैसे अब बहुत सारे लोग नहीं आ रहे थे, बहुत सारे लोग को प्रॉब्लम हो रही थी आने, डर लग रहा था, तो आपने इस टाइम पे कैसे मैनेज किया था इसको? मैनेज नहीं, हमारा यहाँ जितना भी वर्क है वो सब रोटेट होता है, 7-8 दिन में नया नया बनाते हैं। और ये जितने भी स्कल्पचर्स, ये म्यूजियम है, ये म्यूजियम इंडिया का पहला सैंड म्यूजियम है जो कि इंटरनेशनल स्टैंडर्ड वर्क यहाँ पर है। ये म्यूजियम का जो वर्क का खासियत है, सब स्कल्पचर स्टैंडिंग है, उसका बैक में कोई सपोर्ट नहीं है, इस टाइप का वर्क हम लोग इंटरनेशनल में करते हैं। क्या आपको इंस्पिरेशन कहाँ से मिली थी सर? ऐसे गॉड गिफ्ट है, ये गॉड गिफ्ट है। ओके, ठीक है, थैंक यू सर। फाइनली वी रैप अप आवर रेडियो सेगमेंट फॉर टुडे। वी होप यू फाउंड इट इन्फॉर्मेटिव एंड एंटरटेनिंग एंड विल बी बैक नेक्स्ट वीक विथ मोर एक्साइटिंग टॉपिक्स एंड डिस्कशंस। Thanks for tuning in.